guys, how are you today? I am Negity back with a new video. So guys, आज की वीडियो किस जगह की है? ये है करोल बाग मार्केट की। करोल बाग में है मार्केट गफार नाम से, गफार मार्केट दिल्ली की बहुत फेमस मार्केट है। यहाँ पे टूटे से टूटा फोन सही हो जाता है, मतलब अधमरे से अधमरा फोन जिंदा हो जाता है। सो गाइज, आज की ये वीडियो वहीं की है। लाइक मैं आपको एग्जांपल देता हूँ उस मार्केट के बारे में। अगर आपका सैमसंग का फोन है और उसका टच ब्रोक हो गया है तो गाइज वो अगर 4000 की है तो वही टच आपका गफार मार्केट में बहुत ही सस्ते प्राइस में लग जाएगा, 2200 या 2300 में। इसका मतलब 4000 से डायरेक्ट 2200 रुपये। तो ये फर्क है उस मार्केट में। और गाइस वहाँ पे ईयरफोन्स वगैरह भी मिल जाते हैं ब्रांड के बहुत ही सस्ते प्राइस में। मैं 30 रुपीज़ में HTC के ईयरफोन्स ला चुका हूँ वहाँ से पहले भी। सो गाइस वहीं की मैं ब्लॉग बनाने वाला हूँ और जितना हो सके उतना आपको डिटेल में बताऊंगा। और हो सके तो सब चीज़ों के प्राइसेस वगैरह जो है मैं वीडियो में डाल दूंगा नीचे थोड़ा सा कोने में, जो सेल्फी स्टिक वगैरह जो भी है। सो गाइस देखते हैं, चलते हैं वो मार्केट कैसी है। और उसकी प्राइस की बात करें तो मतलब बहुत ही चीप प्राइस में आपको सामान मिलेगा। अगर आप फ़ोन वगैरह का रिलेटेड कुछ भी लेने जाते हो, कवर वगैरह, तो इससे बेस्ट मार्केट पूरे दिल्ली में कहीं नहीं है। क्योंकि सारे जो शॉपर्स होते हैं आसपास के वो सब वहीं से लेके आते हैं सारा सामान गफार मार्केट से, टच वगैरह। और आप डायरेक्ट वहाँ जाओगे और वहाँ पे जाकर फ़ोन ठीक करवाओगे तो हैंड टू हैंड मिलेगा और प्लस आपको ठीक काम मिलेगा अगर आप जानते हो उस मार्केट के बारे में। वरना बाय द वे आपको बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखें। सो रेडी होते हैं और चलते हैं, देखते हैं मार्केट कैसी है। सो गाइस, अब मैं रेडी हो चुका हूँ तो यहाँ से निकलते हैं और जल्दी जल्दी मार्केट पहुँचते हैं और देखते हैं मार्केट कैसी है। और तो गाइस मैं मार्केट के बाहर आ चुका हूँ, तो अभी अंदर चलते हैं और देखते हैं मार्केट कैसी है। टोटल यहाँ पे इंक्वायरी करते हैं। यहाँ पे मैंने सुना है यहाँ पे वीडियोस बनाने नहीं देते हैं यहाँ पे, तो जितनी भी मेरी क्लिप्स होंगी वो सीक्रेट होंगी। तो ज़्यादा कुछ मैं डिटेल दे नहीं पाऊँगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे कोई वीडियो बनाने नहीं देता।
सो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो खत्म होती है। मैं जितना हो सका आपको दिखाया इस वीडियो में। आई नो कि मैं कुछ खास नहीं दिखा पाया, क्योंकि मुझे इस मार्केट में कोई अलाउ नहीं कर रहा था कि मैं उसकी दुकान की वीडियो बना लूँ या फिर उसकी दुकान का मतलब एक भी वीडियो क्लिप बनाऊँ, छोटा सा भी हो। मना कर रहे थे वो, और जिनको पता चला उन्होंने डिलीट भी करवा दी। मेरी काफ़ी क्लिप्स ऐसे डिलीट हो गई जिससे मुझे गुस्सा तो आ रहा है यार। और हाँ गाइस, मैं वीडियो के स्टार्टिंग में आपको एक चीज़ बताना भूल गया था कि उस मार्केट में आपको चीप प्राइस में सेकंड हैंड फ़ोन्स में मिल जाते हैं। जैसा कि मैंने आपको लिनोवो फैब 2 दिखाया, बहुत मुश्किल से वो भी दिखाया। सो गाइस, वो फ़ोन ओनली 1 और 2 मंथ्स पुराना था, मतलब 1-1.5-2 महीना के बीच का पुराना था, मतलब बिल्कुल नया फ़ोन था। और उसकी कीमत फ़ोन की है अभी ऑनलाइन 14-15 हज़ार रुपये, जो कि वहाँ पे 8 हज़ार रुपये मिल रहा था। सो गाइस, इस मार्केट में अगर आपको सेकेंड हैंड फ़ोन लेना है तो ज़रूर और ज़रूर जाएं, ताकि आपको बेस्ट से बेस्ट फ़ोन मिले और वो भी सस्ते प्राइस में। और गाइस, अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा दो, ताकि आप नोटिफाई हो जाओ मेरी नई वीडियो कब आई है। सो गाइस, आई होप कि मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो यार वीडियो लाइक कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा दो। और मैं आता रहूँगा इसी टाइप की वीडियोस लेकर के। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।